ये रीडिंग 30 से ऊपर जाएगी, यानी मसला है। ये निशान आप लोग देख सकते हैं, ये वाला, ये देखा, ये घूमी हुई है, ये इसकी गरारी है। ये आप लोगों को मैं दिखाता हूँ करीब से। ये देखो, ये जो पिन है ये इधर आती है, ये घूमी हुई है। फ्रेंड्स, ये अभी हमने नया मंगा लिया है, ये गरारी है इसकी, ये देखा आपने फ्रेंड, ये न्यू है। और फ्रेंड्स, थोड़ा सा मैंने इसको यहाँ पे वेल्डिंग कर दिया है, ताकि ये जो इसका जंजीर है ये थोड़ी टाइट रहे, ताकि आवाज़ नहीं करे। और भाई कभी देख सकते हैं माशाल्लाह, जो इंजन का साउंड है माशाल्लाह अभी अच्छा है।